नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल विलेज टेक में। दोस्तों, अगर आपका फ़ोन में आप जैसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं और आपकी जो फ़ोन है वो लैग करता है दोस्तों, ठीक है, तो आपकी जो मैं प्रॉब्लम अभी सोल्व कर देता हूँ। जब भी आप अपने फ़ोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं तो उससे पहले आपको जो है आपका सिक्योरिटी स्कैन जो है उसको क्लियर कर लेना है दोस्तों। ठीक है, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मेरे में रेड रेड हो रखा है। ठीक है, बूस्ट स्पीड डीप क्लीन, आपके फ़ोन में भी ये सब आपका जो होगा तो इसको आपको एक बार क्लीन कर लेना है दोस्तों। ठीक है, ये क्लीन करने के बाद दोस्तों फिर आपके जो बैकग्राउंड में जैसे ये ऐसे ऐप चलती है तो इनको आपको क्लियर कर लेना है दोस्तों, ये हटा देनी है। ठीक है दोस्तों, ये करने के बाद दोस्तों फिर आपको करना क्या है, आपका जो फ़ोन है, ठीक है दोस्तों, उसको एक बार चेक कर लेना है कहीं वो अपडेट तो नहीं मांग रहा है दोस्तों। ठीक है, अगर अपडेट मांग रहा है तो उसको अपडेट कर लेना है दोस्तों। ठीक है, तो उसके बाद फिर अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके आपको ऑन कर लेना और आपकी फिर जो ट्राई कर लेना है, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो दोस्तों आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो मैं आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल दूँगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो उस पर लाइक कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, लव यू ऑल।